यह महिला समुद्र के बीचों बीच एक कंटेनर में फंस जाती है और वह जल्दी में अपने बच्चे का पेंट समुद्र में फेंक देती है। औरत कंटेनर में रखे कुछ सामान से एक पंजा बनाती है और समंदर में फेंकती है, पर पंजा फेल हो जाता है। फिर उसे आसमान में एक एरोप्लेन दिखाई देता है। वहां के कुछ सामान से मदद मांगने की कोशिश करती है। तभी उसका पैर फंस जाता है और उसे चोट लग जाती है। वह फिर भी एयरप्लेन को देखकर मदद मांगती है। फिर औरत थक हार कर चुपचाप बैठ जाती है। फिर कंटेनर के अंदर जाकर वहां रखे धागे से जाल बनाती है और पानी में फेंकती है। तभी उसके जाल में एक मछली फंस जाती है और वहां महिला उसे मछली को कच्चा खा जाती है। अब महिला समुद्र से बाहर निकलती है या नहीं, यह जानने के लिए पार्ट 2 का इंतजार कीजिए।